हेलो दोस्तों, आज मैं एक नया वीडियो लेके आई हूँ डिश वॉशर का। यहाँ पे अमेरिका में सबके यहाँ डिश वॉशर रहता ही है, क्योंकि बाई यहाँ पे नहीं आ सकती है, इसलिए हर के घर में ये डिश वॉशर रहता है। देखो, मैंने ये सब डिश क्लीन कर, यहाँ पे ये सेक्शन है अपना। स्पून है, नाइफ है, और एक छोटे स्पून है, बड़े स्पून है। देखो, ये ऐसा रखना पड़ता है। ये प्लेटा है, यहाँ पे मैंने बड़े बर्तन रखे, कुकर, ये है पतीला, एक पैन है, और इसमें तो हॉट वाटर और कोल्ड वाटर दोनों यूज़ होते हैं। और डिश वॉशर की क्लीनिंग का, ये देखो, ये डिश क्लीन करने के लिए मैं फिनिश का लिक्विड यूज़ करती हूँ कि इससे डिश अपने अच्छे क्लीन होते हैं। रेंस होता है, ड्राई होके निकलते हैं। हाफ आवर की साइकिल रहती है। अभी मैं ये पाउच इसमें डालती हूँ। अभी अपना ये डिश वॉशर ऐसा मैंने ये बंद करती हूँ। देखो, ये बंद किया। अभी मैं ये ऐसा बंद किया। अभी देखो, ये ऑफ, स्टार्ट, लाइट वॉश चाहिए। ये लाइट वॉश है, ये रेंस है, ये ड्राई होके निकलेगे अपने। अभी मैं ये स्टार्ट करती हूँ। हाफ आवर की साइकिल है अपनी। देखो, चालू हो गया, साइकिल कंप्लीट हो गई है। ये ऑफ दिखा रहा, देखो आवाज़ भी आया। कंप्लीट आवर साइकिल। कितने अच्छे क्लीन होके रेडी है हमारे डिशेस, स्पून। देखो, दिखते हैं आपको सब। बहुत अच्छे क्लीन हो जाते हैं, गरम लग रहे। ये देखो, ये बर्तन, और ये क्रॉकरी, ये देखो, ये प्लेट, सब कुछ। मैं आपको कुकर भी दिखाती हूँ, बड़े बर्तन। ये देखो, ये देखो, ये तो कैसा लगा ये अपना डिश वॉशर? अच्छा है ना? प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब छाया's एडवेंचर इन अमेरिका। बाय, टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।